राजू को नेचर से बहुत प्यार है। राजू अपने पिता के साथ खेत में भी जाता है और उसे अपने पशुओं के साथ भी बहुत प्यार है। अपनी गाय को चारा भी खिलाता है और बड़ा खुश रहता है। राजू खुशी खुशी से स्कूल जाता है और अच्छे से पढ़ाई करता है। राजू स्कूल में बैठ के अच्छे से पढ़ाई करता है और वो बड़ा के एक दिन साइंटिस्ट बनने के सपने देखता है। उसके पापा बहुत खुश थे क्योंकि राजू बहुत ही होनहार बच्चा था। और एक दिन ये क्या, खेतों में तो पानी ही नहीं, फसलें सारी बर्बाद होगी। लेकिन राजू को उसके दादा ने बताया था कि कैसे हरियाली वापस लाई जाती है और उसके लिए वो बहुत कड़ी मेहनत करता है। एक दिन वो ज़रूर सफल होगा। अगर आप भी चाहते हैं कि इस तरह से सफल हो राजू, तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अगर आप चाहते हैं कि राजू की फसल फिर से हो जाए ऐसी हरी हरी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब